अस्सलामुअलैकुम। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो महक की बर्थडे की तैयारी हो रही इधर। तो इधर देखो कितने जन आए है क्या। ये देखो इधर अमन है, तस्मिया है, और ये हमारी बड़ी खाला भी आई गाँव से। है सब जन बैठे ले अंदर हम दिख रहे नहीं। इधर बैठी रेशमा ज्यादा तैयार हुआ। ये देखो कितने लोग है बैठे ले। देखो तस्मा बैठी इधर मैं सास में बैठे ले उधर। वालेकुम सलाम। वह सास को पूछने छोड़ कहाँ जा रही। वालेकुम सलाम कहीं नहीं उन्हें कहे वालेकुम तो आराम है क्या कर कुछ में सकाळी लावते। तो चलो बर्थडे की पार्टी कैसी होती है आपको दिखाऊंगी, दिखाने की कोशिश करूंगी आपको। मेरा कार्ड नको मग देखो ऐसा केक है। हाँ ए बंद कर बे गाने बंद कर। ये तो डैमेज के केक लाई देखा। ओए काढो काढो काढो। ए इधर ले खाओ से मम्मो को। ये देखो मम्मो, देखो क्या चल रही मम्मो का। इधर आ मम्मो, आय हाय कर, हाय हाय कर, हाय कर, हाय हाय कर मम्मो। ए तेरा क्या चले बे, क्या चले? बाय बाय कर। ए हाय बर्थडे वाले लस पता। हाँ ए तो फाइनली बर्थडे हो चुका है इधर। कपड़ा लेकर पोछने मुंह पोछने। भाईजान हो कहाँ गए सब जने? हाँ ओए आपा भाईजान हो कहाँ गए? तो फाइनली केक भी कटिंग हो चुका है इधर। तो ये देखो केक खाने के लिए आ जाएगा अभी। मेरा आवाज पूरा बैठने लगेगा। और ये मामी है, देखो हमारे शेजारी मामी। हाय करो मामी। नहीं थी यूट्यूब लगाना। चलो मिलते हैं आपके बाद। इधर देखो खाने के लिए बैठे इधर। हाय गाइस। इधर देखो हाय गाइस कर रही है। पहली पंगत में बैठे ले ये लोग। ए इधर मुंडे झाको के तरह ही कर रहे थे। तो इधर ऐसी बिरयानी हो गई हमारी। खाना बिना खा के हो चुका है हमारा। खाते टाइम क्या ब्लॉग नहीं करी मैं। ये देखो अभी एक केक था तो ये छोटा सा केक लाए। और केक ये है ना, वो केक पूरा नहीं इसलिए और छोटा सा केक लेके आए। तो अभी और वापिस दोबारा केक काटेंगे। आपके भाईजान नहीं थे केक काटने के लिए, तो अभी आए ले। इधर देखो चले ले बस ब्लॉग करेंगे, आवाज बंद होता है उनका। तो चलो केक काटेंगे अभी। चलो बोलो मैं काटती हूँ।
बोला मैं काटते क्या बोलला हा बड्डा कर बघे ए कसं वय वाट काढती चला बैठ चालत जायचंय का घरको हॅपी बर्थडे टू यू हॅपी बर्थडे टू यू हॅपी बर्थडे टू यू हॅपी बर्थडे आवाज तो आवाज दसिया उड़ गई हैप्पी बर्थडे डियर माहे हैप्पी बर्थडे टू यू वापी दोबारा से बर्थडे सेलिब्रेट करे था अगं रेशमाला बोलव ना आता बर्थडे म्हणायला का गई तो चलो ऐसा बर्थडे सेलिब्रेट हो गया है अभी तो यहीं पर एंड करती हूँ तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर करना ब्लॉग कैसा लगा कमेंट करो तो शेयर करना ना भूलिएगा तो तब तक के लिए अपना ख्याल रखना दुआ में याद रखना तो तबीयत मेरी बहुत बिगड़ गई है सर्दी से गसा पूरा दुखने लगेगा अभी तो चलो गुड नाइट बाय बाय।